अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक कावे की रेमेडी लेके आए हैं जो आजकल के मौसम में बहुत ही फ़ायदेमंद है, क्योंकि नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार हो रहे हैं और ये सारी चीज़ें हमें कि अपने किचन में मिल जाएंगी। ये हमने चीज़ें ली हैं। ये है धनिया, पुदीना है, ये दालचीनी के 2 टुकड़े हैं, ये थोड़ी सी सौंफ है, ये अदरक है, 2 लौंग है और थोड़ी सी अजवाइन ली है हमने। ये सब चीज़ें हम पकाएंगे। ये हमने सासपान लिया है, इसमें हमने 1 गिलास पानी डाला और ये सारी चीज़ें हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको 10-15 मिनट पका के फिर हम इसको छान कर दिखाएंगे। कावा हमने पका कर तैयार कर लिया है। अब जो मरीज़ शुगर वाला है वो चीनी ना डाले, बाकी जो चीनी डाल के पी सकते हैं वो चीनी डाल लें इसके अंदर। और ये माशाल्लाह बहुत फ़ायदेमंद है।